उम्मीद है कि तमाम दोस्त खैर खैरियत से और ठीक ठाक होंगे। तो आपका भाई आपको मज़ेदार एक और न्यू अपडेट शेयर करने वाला है, क्योंकि अभी मैं आया हूँ रहीमी अरकान मतलब कि अपनी मार्केट में पीसी बिल्ड कराने के लिए। तो ये जो पीसी आपके साथ मैं बिल्ड कराने वाला हूँ, बहुत ही एक अच्छा सा पीसी बिल्ड कराने वाला हूँ, क्योंकि मैं अपने सेटअप को जो है ऐसे ऐसे अपग्रेड करने जा रहा हूँ। और ऑफिस भी रेडी हो चुका है। ऑफिस के लिए मतलब कि जो भी सामान वगैरह लेने थे वो भी हमने ले लिए हैं। एवरीथिंग मैं तमाम चीज़ें आपको यहाँ से दिखा देता हूँ। यहाँ पर देख सकते हैं ये मार्केट में अभी आया हुआ हूँ। तो इस मार्केट से क्या लेना है, अभी हमने एक आपको ये बता दूं कि मेज़ भी ले लिया है, सोफ़े भी ले लिए हैं, एंड अल्लाह आपका भला करे छोटा छोटा सामान और भी हमने ले लिया है, एंड एवरीथिंग आगे चीज़ें आपको बता देता हूँ।